ସମସ୍ତେ ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ନାରା ଦେଉଛନ୍ତି ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆର ବିଜୟ ହାସଲ କରିବା ପାଇଁ, କାରଣ ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ବହୁତ ଭଲ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରିଛି ଏବଂ ଆଶା କରାଯାଉଛି ଏଥର ମଧ୍ୟ ଆହୁରି ଭଲ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରିବ। ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଛନ୍ତି ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଦୃଶ୍ୟ, ଫ୍ୟାନ୍ମାନେ ମଧ୍ୟ ବହୁ ସଂଖ୍ୟାରେ ଆସି ପହଞ୍ଚୁଛନ୍ତି ଏବଂ ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆକୁ ଚିୟର୍ ଅପ୍ କରିବାକୁ ମଧ୍ୟ ଆସୁଛନ୍ତି। ରାତି ଯେତେ ଯେତେ ବଢ଼ୁଛି ଫ୍ୟାନ୍ଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା ସେତେ ସେତେ ମଧ୍ୟ ବଢ଼ୁଛି। ଆମେ କହୁଛୁ ଭାରତ ବନାମ ପାକିସ୍ତାନର ମ୍ୟାଚ୍ କଥା ଏବଂ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଷ୍ଟାଡିୟମ୍ର କଥା। ମୁଁ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ୍କୁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ସିଧାସଳଖ ଦୃଶ୍ୟ ଦେଖେଇବେ। ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଇଏ ହେଉଛି ଯେଉଁ ରହିଛି ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଷ୍ଟାଡିୟମ୍ର ଗେଟ୍ ନମ୍ବର ୱାନ୍ ଦୃଶ୍ୟ। ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ଏବେଠାରୁ କହିବାକୁ ଗଲେ ବହୁ ସଂଖ୍ୟାରେ ଫ୍ୟାନ୍ମାନଙ୍କର ସମାଗମ ହେଲାଣି। ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ଦେଖାଉଥିଲେ କେଉଁଭଳି ଭାବେ ଆସିକି ବହୁ ଦୂର ଦୂରାନ୍ତରୁ ଏମିତିକି ୟୁପିରୁ ଦୁଇ ତିନି ଦିନ ଧରିକି ପିଲାମାନେ ମଧ୍ୟ ପହଞ୍ଚିଲେଣି ଏବଂ ଯେଉଁ ଭାରତ ପାକିସ୍ତାନ ମ୍ୟାଚ୍କୁ ଦେଖିବା ପାଇଁ ସେମାନେ ମଧ୍ୟ ଆସିକି ଦୁଇ ତିନି ଦିନ ଧରିକି ରାସ୍ତା କଡ଼ରେ ମଧ୍ୟ ରହିଛନ୍ତି। ଆମ ସହିତ କିଛି ଜଣ ଓଡ଼ିଆ ଫ୍ୟାନ୍ ଯୋଡ଼ି ହେଇଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ସହ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଆଜ୍ଞା କ'ଣ କହିବେ, କେମିତି କ'ଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ମୁକାବିଲାକୁ? ଯେହେତୁ ଭାରତ ବନାମ ପାକିସ୍ତାନ ମୁକାବିଲା ସବୁବେଳେ କଡ଼ା ଟକ୍କର ହୋଇଥାଏ ଏବଂ ବିଶ୍ୱକପ୍ ଇତିହାସରେ ଯଦି ଦେଖିବା ଭାରତ ସାତ ଥର ଜିତିଛି, କ'ଣ କହିବେ କାଲିର ମ୍ୟାଚ୍ କେମିତି ହେବ? ଯେହେତୁ ଭାରତ ଆଠ ନମ୍ବର ଥର ବି ଜିତିବାଟା ସୁନିଶ୍ଚିତ, କ'ଣ ପାଇଁ ଭାରତର ଟିମ୍ ବି ବହୁତ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ଅଛି। ଆଉ ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଷ୍ଟାଡିୟମ୍ ତ ବ୍ୟାଟିଂ ପିଚ୍, ସେମିତିରେ ବି ବ୍ୟାଟିଂ ପିଚ୍, ଆଉ ବିରାଟ କୋହଲି, ରୋହିତ ଶର୍ମା ସବୁ ଫର୍ମରେ ବି ଅଛନ୍ତି। ଆଉ ସେଇ ଯୋଗୁଁ ଭାରତ ଆଠ ଥର ଜିତିବାଟା ସୁନିଶ୍ଚିତ, ଆଠ ନମ୍ବର ଥର। ଶୁଭମନ ଗିଲ୍ଙ୍କ କଥା ଯଦି କହିବା, ଯେତେବେଳେ IPL ଖେଳାଯାଏ ଏଠିକାର ଲୋକାଲ ଫ୍ରାଞ୍ଚାଇଜ୍ ପାଇଁ ସେ ଖେଳନ୍ତି ଏବଂ ଏଇ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ମଧ୍ୟ ଦୁଇ ଦୁଇଟି IPL ଶତକ ତାଙ୍କର ଦେଖିଛେ। ଆଜି ଅଧିନାୟକ ରୋହିତ ଶର୍ମା ଗୋଟେ କଥା କହିଛନ୍ତି ପ୍ରେସ୍ ମିଟ୍ରେ, ସିଏ 99% ଫିଟ୍ ଅଛନ୍ତି। ଭାବୁଛନ୍ତି କାଲି ସୁଦ୍ଧା 100% ଫିଟ୍ ହେଇଯିବେ ଏବଂ ଖେଳିବେ? 99% ମାନେ 1% ତ ସିଓର ହେବେ ହିଁ ହେବେ। ଆଉ ତାଙ୍କେ ଖେଳିଲେ ବି ତା ନିଜ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡ, ଆଉ ସ୍କୋର ବି ଭଲ ହେବ, ସ୍କୋର ବି ଭଲ ରହିବ। ଆଉ ତାପରେ ବିରାଟ କୋହଲି ତ ପୁରା ଫର୍ମରେ ଅଛନ୍ତି, ରୋହିତ ଶର୍ମା ବି ଆଗ ମ୍ୟାଚ୍ ବହୁତ ଭଲ ଖେଳିଛନ୍ତି, ତା ହିସାବରେ ସ୍କୋରଟା ବି ବହୁତ ଭଲ ଯିବ, ଆଉ ଯେଉଁଟାକି ଇଣ୍ଡିଆ ହିଁ ଜିତିବ। କିଛି ଖତରା ଅଛି କି ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ପାଇଁ, ବିଶେଷ କରି ପାକିସ୍ତାନ ବୋଲିଂ ଲାଇନ୍ ଅପ୍ରେ? ଯେଭଳି ଭାବେ ସବୁବେଳେ ପାକିସ୍ତାନ କୁହାଯାଏ 150+ ବୋଲର ଆମ ପାଖରେ ଅଛି, ତା ସହିତ ୟୁଟିଲିଟି ଅଲରାଉଣ୍ଡର ମାନେ ଅଛନ୍ତି, କିଛି ଖତରା ଅଛି କି ଭାବୁଛନ୍ତି? ନାଇଁ, ଖତରା ଯେଉଁ ବି ଅଛି ପାକିସ୍ତାନ ଅଛି, ଇଣ୍ଡିଆ ପାଇଁ କିଛି ଖତରା ନାହିଁ। ଇଣ୍ଡିଆ ଇଜିଲି ୱାନ୍ ସାଇଡ୍ ମ୍ୟାଚ୍ ଜିତିବ ଏଇଟା, ଆଉ ଏ ପିଚ୍ଟା ସୁଟେବଲ୍ ଅଛି ବ୍ୟାଟିଂ ପାଇଁ। ଚେଜ୍ ଓ ବୋଲିଂ ଓ ଇଣ୍ଡିଆ ପୁରା ଅଲରାଉଣ୍ଡର, ସ୍ପିନ୍ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ, ଏଭ୍ରି ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟରେ ସବୁ ଠିକ୍ ହୋଇଛି, ଇଣ୍ଡିଆ ଅବଭିୟସ୍ଲି ଇଜି ମ୍ୟାଚ୍ ହେବ। ହାର୍ଦ୍ଦିକ ପାଣ୍ଡ୍ୟା କହିବାକୁ ଗଲେ ଏଠିକାର ଲୋକାଲ ବୟ କହିଲେ ଅତ୍ୟୁକ୍ତି ହେବ ନାହିଁ, କାରଣ ଗୁଜରାଟ ଟାଇଟାନ୍ସର ନେତୃତ୍ୱ ନେଇଛନ୍ତି, ଗୋଟେ ଥର IPL ସିଜିନ୍ରେ ଦଳକୁ ଚମ୍ପିୟନ୍ କରିଛନ୍ତି, ଆଉ ଥରେ ରନର୍ସ ଅପ୍। କେମିତି କ'ଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଲୋକାଲ ଫଲୋଅର୍ସ ତାଙ୍କର, କେମିତି କ'ଣ କେତେ କ୍ରାଉଡ୍ ଯାଆନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ସପୋର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ, କାରଣ ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆର ବର୍ତ୍ତମାନ ସିଏ ମଧ୍ୟ କହିବାକୁ ଗଲେ ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ମେମ୍ବର? ହାର୍ଦ୍ଦିକ ପାଣ୍ଡ୍ୟା ଅବଭିୟସ୍ଲି ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ମାନେ ୱାର୍ଲଡ଼ର ନମ୍ବର ୱାନ୍ ଅଲରାଉଣ୍ଡର ସିଏ ଅଛନ୍ତି, ଆଉ ଏଇ ୱାର୍ଲଡ କପ୍ ଜିତିବାର ମାନେ ୱାନ୍ ଅଫ୍ ଦି କି ପ୍ଲେୟର ଇଣ୍ଡିଆ ପାଇଁ ହାର୍ଦ୍ଦିକ ପାଣ୍ଡ୍ୟା ଅବଭିୟସ୍ଲି ତାଙ୍କେ କାଲି ପରଫର୍ମ କରିବେ, ଆଉ ଆଗାମୀ ମ୍ୟାଚ୍ରେ ସେ ପରଫର୍ମ କରିବେ ହାର୍ଦ୍ଦିକ ପାଣ୍ଡ୍ୟା। ଆଉ ଏଇ ଗ୍ରାଉଣ୍ଡଟା ଶୁଭମନ ଗିଲ୍, ହାର୍ଦ୍ଦିକ ପାଣ୍ଡ୍ୟା, କୋହଲି, ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆକୁ ପୁରା ପ୍ରପର୍ 120,000 ସପୋର୍ଟ ଇଣ୍ଡିଆକୁ ଆସିବ। ଆଉ ଗୋଟେ କଥା ଭାଇ, ବାରମ୍ବାର ଆଲୋଚନା କରାଯାଉଛି ଏଥର ବିଶ୍ୱକପ୍ ଘରେ ହେଉଛି, ବାହାରକୁ ଯିବାକୁ ଦେବାନି, ଅର୍ଥାତ୍ ଆମେ ଜିତିବା ଆମ ପାଖରେ ରଖିବା, ଲାଗୁଛି କି ସେମିତି? ହଁ, ସେମିତି ନିଶ୍ଚୟ ଲାଗୁଛି। କ'ଣ ପାଇଁ ମାନେ ଆମ ଇଣ୍ଡିଆ ପିଚ୍ରେ ଯେତିକି IPL ହେଉଛି, ସବୁ ପ୍ଲେୟର୍କୁ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଅଛି ପିଚ୍ ପ୍ରତି, ଏବଂ ଦେଖନ୍ତୁ ହୋମ୍ ପିଚ୍, ସେଥିପାଇଁ ଇଣ୍ଡିଆକୁ ବହୁତ ଚାନ୍ସ ରହିବ ୱାର୍ଲଡ କପ୍ ଟେକିବା ପାଇଁ। ଆପଣଙ୍କ ହିସାବରେ କି ଫ୍ୟାକ୍ଟର କିଏ ହେଇପାରନ୍ତି, କାରଣ ବ୍ୟାଟିଂ, ବୋଲିଂ, ଫିଲ୍ଡିଂ ସବୁ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟରେ ଏବେ ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଖେଳାଳିମାନେ ଭଲ ଫର୍ମରେ ଅଛନ୍ତି, ଯେତେବେଳେ ବି ମାନେ ଟପ୍ ଅର୍ଡ଼ର ଫେଲ୍ ମାରୁଛନ୍ତି ଆମ ମିଡିଲ୍ ଅର୍ଡ଼ର କହିବାକୁ ଗଲେ ଠିଆ ହେଉଛନ୍ତି, ସ୍କୋର କରୁଛନ୍ତି, ସେଇଟା ଆମେ ଏସିଆ କପ୍ରୁ ଦେଖିଆସୁଛେ। ଏସିଆ ଜିତିଲୁ, ଲାଗୁଛି ବିଶ୍ୱ ଜିତିବା? ନିଶ୍ଚୟ ଜିତିବା ବିଶ୍ୱକୁ। କ'ଣ ପାଇଁ ଦେଖନ୍ତୁ, ମିଡିଲ୍ ଅର୍ଡ଼ର ଆମେ ଦେଖିବାକୁ ଗଲେ ଜାଡ଼େଜା ଅଛନ୍ତି, ହାର୍ଦ୍ଦିକ ପାଣ୍ଡ୍ୟା ଅଛନ୍ତି, ଏବଂ ସେକେଣ୍ଡ ଆମର ଠାକୁର ବି, ତାଙ୍କୁ ଚାନ୍ସ ଦିଆଯାଉଛି, ତାଙ୍କେ ବି ଭଲ ପରଫର୍ମାନ୍ସ କରୁଛନ୍ତି, ଫିଲ୍ଡିଂ ପ୍ରତି ବି ବହୁତ ଭଲ ଅଛି, ଶ୍ରେୟସର ଏସବୁ ଭଲ ପରଫର୍ମାନ୍ସ ଦେଉଛନ୍ତି। ଆଜ୍ଞା, ଆଉ ଗୋଟେ କଥା, ସହିଂସ ଆଫ୍ରିଦି, ହରିଶ୍ରଫ ଖତରା ଅଛି କି ଟିମ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ପାଇଁ? ନାହିଁ, କିଛି ନାହିଁ। କ'ଣ ପାଇଁ ମାନେ ଏଇଟା ହେଉଛି ବ୍ୟାଟିଂ ପିଚ୍, ଆଉ ବ୍ୟାଟିଂ ପିଚ୍ରେ ତ ବଲ୍ ସବୁବେଳେ ବ୍ୟାଟ୍କୁ ହିଁ ଆସିବ, ଆଉ ସେ ସହିଂସ ଆଫ୍ରିଦି ହଉ କି ସଦାବ ଖାନ୍ ହଉ କିମ୍ବା ହରିଶ୍ରଫ ହଉ, କାହାର ବି ବଲ୍ କିଛି ବି କାମ ଦେବ ନାହିଁ। କ'ଣ ପାଇଁ ମାନେ ନେଦରଲ୍ୟାଣ୍ଡ ସାଙ୍ଗେ ହିଁ ତାଙ୍କେ ଇଏ କରିପାରୁନାହାନ୍ତି, ଆଉ ଇଣ୍ଡିଆକୁ କ'ଣ ତାଙ୍କେ ପାରିବେ, ସେଇଟା ତ ଫାଲତୁ କଥା। ମାନେ ବଡ଼ ମାର୍ଜିନ୍ରେ ଇଣ୍ଡିଆ ଜିତିବ ଆପଣ? ହଁ ହଁ, ସିଓର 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 ସିଓର। ଯଦି ଫାଷ୍ଟ ବ୍ୟାଟିଂ ଯଦି ଇଣ୍ଡିଆ ଯାଉଛି ତାହେଲେ 100+ ରନ୍ରେ ଜିତିବ, ଆଉ ଯଦି ସେକେଣ୍ଡ ବ୍ୟାଟିଂ ଯାଉଛି ତ 7-8 ୱିକେଟ୍ ସିଏରେ ଜିତିପାରେ, ମୋର ଯେତିକି ଇଏ ରହୁଛି। ଆମକୁ ତ ଆଉ କିଛି ଜଣ ଫ୍ୟାନ୍ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କ ସହ ଆଲୋଚନା କରିବା, କିଏ କହିଙ୍ଗେ କାଲକେ ମ୍ୟାଚ୍ କେ ବାରେ ମେ? ଗୁଜରାତ ଜିତେଗା। ହଁ, ଗୁଜରାତ ଜିତେଗା। ଗୁଜରାତ କେଉଁ ଜିତେଗା?
भारत ऐसे ही गुजराती में कौन हार्दिक पांड्या जीतेगा। कहवाक गले जो भाव से उत्साहित अच्छा मैच को लेकिन जो भाव विशेषकर जिते संख्यार बर्तमान कौन जिते संख्या कह राति होते संख्यार लोकों समागम होती देखिपर ये हूँ एक नंबर गेट्र सामनार दृश्य जो बहु संख्यार फैन मानक समागम हो समस्ते गोटे प्रकार जो भाव नारा दौरान टीम इंडिया विजय हासिल करने कारण टीम इंडिया बहुत भल प्रदर्शन कर आशा करथर आहरी भल प्रदर्शन कर देखिपुर जो भाव दृश्य फैन मैंने बहु संख्यार आसिक पहुँचुंव टीम इंडिया को चेयरअप करने आस एक नंबर गेट्र दृश्य पूर्वर आम कि ओडिया जो दर्शक मैंने अच्छा जो मैंने कि बहुत दूर आसिक पहुँची से जोबले प्रतिक्रिया नौलू से बेस आशावादी थे दल बहुत भल प्रदर्शन करते जो भाव उभय बैटिंग कथा कहवा कि बोलिंग कथ कह टीम इंडिया खेला मैंने बहुत भल प्रदर्शन करेणु आशा कर भारत यही मैच भल प्रदर्शन कर विजय हासिल कर ता सहित पूर्वर आम देखुले जो भाव लोक समागम होता धीरे धीरे कह गले आहरी लोक समागम होम सहित देखिपर जे मैच आम देखीजे जितेबले भी भारत मैच हो सुधीर गौतम भाई जड़े फैन देखीजे सबुबले जाख बजे टीम इंडिया को अभिनंदन करती सेमती आउ जड़े फैन अच्छा सह आलोचना करवा भैया क्या कहेंगे कहाँ से है आप और क्या कलकत्ता से। मेरा नाम अशोक चक्रवर्ती, मैं केकेआर और सीएबी का सुपर फैन हूँ। मैं इतना दूर से और जो वर्ल्ड कप देखने का आया हो तो मेरा सपना था, वो पहले मैच चेन्नई में देखा और दूसरा मैच जो अहमदाबाद में देखने आया था वो कल तो सबसे बड़ा मैच है इंडिया पाकिस्तान और इस मैच में इंडिया जीतेंगे और चेक दे इंडिया जीतेगा इंडिया और मेरा टीम बहुत अच्छा है। इंडिया को नहीं बहुत आशावादी अच्छा टीम इंडिया खेला मैंने बहुत भल प्रदर्शन करेंगे आशावादी अच्छा आम सहित आउ कि जन जोड़ आलोचना करवा हाँ क्या कहेंगे मैच के बारे में इंडिया वर्सेस पाकिस्तान कौन जीतेगा। इंडिया जीतेगा। क्यों इंडिया जीतेगा, कोई खतरा नहीं है पाकिस्तान का? और कोई खतरा नहीं है, कोई खतरा नहीं है। वो लोग बोल रहे हैं कि हमारा प्लेयर्स अच्छे फॉर्म में है, हमारा बॉलर 150+ फेंकते हैं। इंडिया के सामने टिक नहीं पाएंगे चाहे जितना मर्जी हो। इंडिया के सामने विराट कोहली है हमारे पास, अपना जो है रोहित शर्मा है अपने पूरा फुल फॉर्म में है तो टिक नहीं पाएंगे। शुभमन गिल खेलना चाहिए या नहीं? वो खेलना चाहिए, मैं उसके गांव से ही आया हूँ, पास में ही है हमारा गांव, फाजिलका से आया हूँ मैं मैच देखने, यहाँ से 1500 किलोमीटर दूर से। हाँ जी, हाँ बहुत बहुत मुबारक भैया। नियति भावे देखुले जो भाव बहुत दूर रू फैन मैंने आसीचंती टीम इंडिया को चेयरअप करने आम सहित आउ कि जन जोड़ी आलोचना करवा क्या कहेंगे भैया मैच के बारे में। इंडिया में तो इंडिया जीतने वाला है ऐसा मैं कह सकता हूँ 110%। कुछ पिछले हिस्ट्री में देखने जा रहे हैं तो 8-0 है इंडिया, सारी मैच जीती है और 9-0 आने वाला ही, सभी मैच इंडिया जीतने वाली है। वर्ल्ड कप सभी इनका ही है, वर्ल्ड कप घर पे हो रहा है, जाने नहीं देंगे बाहर? नहीं जाने देंगे, जरा भी नहीं। मैं पूरा 100% कह सकता हूँ श्योर के इस बार इंडिया जीते जाएगी, वर्ल्ड कप लेकर जाएगी। इंडिया जीतेगी, न्यूजीलैंड अच्छा खेल रहा है, बाकी इंग्लैंड भी अच्छा खेल रहा है। हमारे प्लेयर देखिए विराट कोहली, रोहित शर्मा, शुभमन गिल कितने भी है वो अभी फिट होकर आए, और बॉलर में देखिए जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज ने एशिया कप में क्या धमाल मचा दी है, एशिया कप में 6 विकेट लेकर गया, अभी बहुत ही बढ़िया प्लेयर है और इसी 110% के साथ बोल सकता हूँ कि इंडिया ही जीतेगा। कौन अच्छा खेलेगा? अरे यार विराट कोहली किंग कोहली है अपना है? किंग कोहली। पाकिस्तान लोग बोलते हैं बाबर आजम किंग है। हाँ पाकी बाबर आजम खेलता है पर हमारे इंडिया के सामने नहीं खेलता, पापा देखिए किंग कोहली है, बाप देखिए इंडिया का किंग कोहली। भैया क्या कहेंगे, किंग कौन है, बाबर आजम है या विराट कोहली? विराट कोहली। क्यों विराट किंग है? उसके रन अच्छे है, वो प्लेयर अच्छा है, ये बाबा आजम ना चले हमारे इधर इंडिया में। मैं राजस्थान से आया हूँ, चमनपुरा से, तो मैच देखने की टिकट नहीं मिली हमको, टिकट नहीं मिली। आपने बुक नहीं किए थे? नहीं किए थे इसीलिए तो। अच्छा। कोई भाई मिलेगा? कंट्री के पैसे से नहीं मिल रही है टिकट इधर, तो ब्लैक में मिल रही है, थोड़ा ज्यादा पैसा लग रहा है इसीलिए। और तो और सर रिकॉर्ड कितने भी तोड़े रोहित शर्मा ने, कितने रिकॉर्ड तोड़े, 7 सेंचुरी आ गई है वर्ल्ड कप की, और हाईएस्ट सिक्सर है वो है रोहित शर्मा,
वो सारे रिकॉर्ड रोहित शर्मा के, वो भी अच्छा खेलते हैं। दोनों तो रिकॉर्ड तो रिकॉर्ड पे रिकॉर्ड तोड़ रहे हैं, रोहित शर्मा या विराट कोहली भी रिकॉर्ड तोड़ते हैं। गॉड ऑफ क्रिकेटर का भी रिकॉर्ड तोड़ सकता है रोहित शर्मा, विराट कोहली ना तो रोहित शर्मा ही तोड़ेगा अभी। रोहित शर्मा है तो फिर जीतेगा भाई, जीतेगा इंडिया, हां जीतेगा, हिंदुस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान मुर्दाबाद। नियत भाबे देखुतले जोबळी भाबे फैन मान को उत्साह रहिछि, समस्ते मैच को नै उत्साहित अछन्ति। विशेष करी मैच कहवाक गले खेला जीव जो भावे आसंता काली खेला जीव, किंतु जो भावे फैन को उत्साह आम देखुचे वर्तमान राति जिते बढ़ुची फैन फैन को संख्या सेते समागम होउची। विशेष करी जो गेट नंबर वन कथा कह जो रही नरेंद्र मोदी स्टेडियम रे वर्तमान खचाखच भिड़ रही, समस्त मुहरें गोटाए नारा एठारे ही भारत जितिबो, कारण जेहेतु होम ग्राउंड रे होम क्राउड को सामना रे टीम इंडिया खेलुची। टीम इंडिया ये मैच रे बाजीमात करिबो, ता सहित लोकल बॉय कथा कहवा कहीं गुजरात टाइटन्स पक्षर से आईपीएल खेली आसुचंती शुभमान गिल, जितेबले भी अहमदाबाद स्टेडियम रे सी खेली थांती बैट रु सबुबले रन वर्षा होता है, तेणु आशा करा जाउची शुभमान गिल सुस्थ होबे एवं आसंता काली मैच रे खेलिबे एवं पाकिस्तान विपक्ष रे भल स्कोर करिबे। जेमिति टीम इंडिया रो दुईटी मैच विजय हासिल करबा सह विजय रथ जारी रहिची, आशा करिबा पाकिस्तान को पराजय सह टीम इंडिया हैट्रिक विजय हासिल करू। अहमदाबाद रु कैमरा पर्सन गौतम को सह सुशांत साहू रिपोर्ट अर्गस न्यूज। जदि आपणको आम वीडियो टी भल लगिला तबे आम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को जमा भी भूलंतु नहीं।